गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स ये KUV 100 गाड़ी है। इसमें प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये आवाज़ करती है बहुत ज़्यादा खटखट। तो ये स्टीयरिंग असेंबली आज हमने इसकी चेंज करनी है। इसके अंदर से आवाज़ आ रही है, ये इसके अंदर के पार्ट एंड बॉल जॉइंट, ये अंदर से असेंबली इसकी रैक आवाज़ करती है गुड़ुम गुड़ुम की। तो ये 8 पार्ट चेंज करना है। तो ये ओरिजिनल महिंद्रा सोना महिंद्रा की ये है। इसका प्राइस है 7,798 रुपये MRP। KUV 100 गाड़ी। तो ठीक है फ्रेंड्स, खोलते हैं फिर आपको चेक करके दिखाएंगे, चेंज करते हैं फिर इसको। फ्रेंड्स ये हमने इसका चेसी उतार लिया बाहर और चेसी निकाल के स्टीयरिंग असेंबली के 2 नट खोल दिए और अब ये हम नई वाली स्टीयरिंग असेंबली इसमें फिट करेंगे। फिर उसके बाद ये चेसी फिट होगा। ठीक है फ्रेंड्स, स्टीयरिंग असेंबली ये पुरानी वाली को उठा के नई वाली फिट करते हैं। फ्रेंड्स ये स्टीयरिंग असेंबली फिट कर दी हमने इसमें चेसी में, 2 नट कस दिए। अब ये चेसी कंप्लीट फिट होगी विद स्टीयरिंग असेंबली के गाड़ी के अंदर। फ्रेंड्स ये हमने इसकी स्टीयरिंग असेंबली फिट कर दी। अब ये देखें एंड वगैरह हमने सब कस दिया और ये सब कुछ फिट हो गया। बस इसका ये नीचे वाला कवर लगाना अभी हमने, और फिर टायर लगा के गाड़ी स्टार्ट और अलाइनमेंट करते हैं। फिर टेस्ट करेंगे, बाकी काम हो गया। मतलब जो मेन फॉल्ट था स्टीयरिंग असेंबली का, वो खड़खड़ करने का, वो ख़त्म हो गया बस। फ्रेंड्स गाड़ी हमने तैयार कर दी। अब इसको चला के देखते हैं। स्टीयरिंग व्हील सीधा करा है इसका अभी। अब इसको चला के देखते हैं। हाँ, व्हील बिल्कुल सीधा आ गया। स्टीयरिंग भी स्मूथ आ गया। स्टीयरिंग व्हील बिल्कुल सही आ गया और स्टीयरिंग की आवाज़ भी ख़त्म हो गई। अब नॉकिंग जो वगैरह थी सब गुड, सब ख़त्म हो गई। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।